आज शाम को मैं चल दिया छत पर और ये व्यू देखकर तो मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया। फिर जब मैंने लॉफ्ट खोलकर कुछ कबूतर छोड़े तो मुझे याद आया कि जो हमने कल कबूतर पकड़ा था वो भी लॉफ्ट के अंदर ही है और हमने उसके पर भी नहीं काटे हैं। फिर जब मैंने इस बारे में सत्यम से पूछा तो उसने मुझे ऐसे ही छोड़ देने को कहा, तो इसके कहने पर मैंने लॉफ्ट खोल दिया। पहले तो कबूतर दरवाजे पर बैठकर देखता रहा, फिर वहां से उड़कर बाकी कबूतरों के साथ बैठ गया। ये देखकर मुझे विश्वास हो गया कि अब ये कहीं नहीं जाएगा। फिर मैंने छतरी वाले बच्चे भी नीचे ही छोड़ दिए क्योंकि अब ये छतरी की बजाय पेड़ों पर बैठने लग गए हैं। फिर मैंने लॉफ्ट में जाकर देखा इस कबूतरी ने भी अंडे दिए थे जिसे मैंने बाहर फेंक दिए। फिर सभी कबूतरों को दाना देकर मैंने चीकी और चीकू को भी रोटियां दे दी और सभी कबूतर अंदर करके वीडियो की समाप्ति की। वीडियो